गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। सो गाइस देखिए, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ घर पर ही बनने वाले सॉफ्ट एंड टेस्टी आलू के पराठे। वीडियो एंड तक ज़रूर देखिए। सो आज ब्रेकफास्ट में बन रहे हैं आलू के पराठे। मेरी बेटी को और मुझे बहुत पसंद होते हैं। तो आलू का भरता मैंने पहले से ही रेडी कर लिया था। इसमें मैंने नमक, मिर्च, धनिया, कसूरी मेथी डालकर रेडी कर लिया था। सो गाइस, कसूरी मेथी किसी भी सब्ज़ी और आलू के पराठा या कचौड़ी में भरते में डाल के बनाते हैं तो इसका टेस्ट दोगुना आता है और ये खाने में टेस्टी लगती है। क्योंकि कसूरी मेथी जो है हल्की सी सब्ज़ी बनने के बाद ऊपर से थोड़ा सा मैश करने के बाद सब्ज़ी में डाल देते हैं तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और कसूरी मेथी का टेस्ट ही कुछ अलग आता है किसी भी सब्ज़ी या भरते में पड़ने के बाद। सो गाइज़, ये सब चीज़ें इजीली घर पर ही मिल जाती हैं जो नॉर्मली सभी के घर पे होती हैं। और ये बनने भी चाहिए आलू के पराठे, क्योंकि अभी सर्दियाँ चल रही हैं और आलू के पराठे, गर्मा गर्म आलू के पराठे सभी को पसंद होते हैं, स्पेशली सर्दियों में। तो मेरे यहाँ तो अक्सर बनते रहते हैं आलू के पराठे, क्योंकि मेरे यहाँ सभी को बहुत पसंद है और हम लोगों को अच्छे लगते हैं, तो हम लोग अक्सर बनाते रहते हैं। और सो गाइस, पराठे बनाते समय इसमें फीलिंग जो है थोड़ा कम हो और ज़्यादा भी ना हो, ताकि बेलते टाइम इसका ये फटे ना, इसका आटा फटे ना। और अगर आटा फट जाए तो इसका जो है पराठा अच्छा नहीं बनता है, जो कि अच्छा भी नहीं दिखता है और बनता भी नहीं है, लगता भी अच्छा नहीं है। तो इसलिए जो है इसका जो इसमें फीलिंग जो करें वो थोड़ा कम ही रहे और ज़्यादा भी ना हो, कम ही हो, ज़्यादा भी ना हो, दोनों सेम क्वांटिटी रहे तो ज़्यादा अच्छी बात है। और इसको बेल लेते हैं। इसके बाद इसमें तवे पे डालने के बाद दोनों तरफ सेक लेंगे। उसके बाद हल्की धीमी आंच में सेकने के बाद इसमें जो है घी लगा के दोनों तरफ से पलट इधर उधर पलट के सेक लेंगे, जो कि बहुत ही अच्छा। और घी घी का पराठा बहुत ही अच्छा और टेस्टी लगता है खाने में। जो दोनों तरफ सेक लेने के बाद फिर इसमें जो जो एक एक क्रिस्पीनेस आता है ना खाने पर, वो बहुत अच्छा लगता है इसमें। सो गाइस, पराठा भी खाने का अपना अपना एक तरीका होता है, अपना स्टाइल होता है। कोई चाय के साथ, कोई अचार के साथ, कोई दही के साथ खाता है, लेकिन मुझे तो बस अचार और चाय के साथ खाना बहुत पसंद है। मैं खाती भी हूँ और मुझे अच्छा भी लगता है। मुझे ना, मेरी बेटी को सॉस के साथ खाना बहुत पसंद है, वो सॉस के साथ खाती है। वो आज पराठा ले गई हैं स्कूल में, सॉस रखवा के ले गई हैं कि मम्मा सॉस रख देना, तो मैंने उनके टिफ़िन में सॉस और पराठा रख दिया है। और जो कि उन्हें बहुत अच्छा लगता है, वो बहुत मन से खाती भी हैं। और बच्चे बच्चों के लिए कुछ बनाओ और वो अच्छे से मन से खाना खाएं ना, तो दिल को बहुत अच्छा लगता है, सुकून मिलता है कि हाँ चलो, ये चीज़ मैंने बनाई जो मेरी बेटी को बहुत अच्छी लगी है। तो बच्चों की खुशी एक अलग ही होती है उसमें। तो बच्चों की खुशी में ही हमारी खुशी होती है। तो उनको जो पसंद होता है वही बनता है और उन्हीं से पूछ के, क्योंकि अगर उनकी पसंद का खाना नहीं है तो फिर वो खाती भी नहीं है, टिफ़िन ऐसा ही ले आती हैं, जो कि फिर अच्छा नहीं लगता है मुझे। कि फिर बोलती है मम्मा आपने खाना अच्छा नहीं दिया, अच्छा नहीं लगा। तो अक्सर उन्हीं से पूछ के, बेटी से पूछ के ही खाना बनता है। उन्हें जो पसंद होता है उन्हीं की पसंद का बनता है, ताकि वो अच्छे से खा तब भी लेती हैं। और सो गाइज़, अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, कमेंट करिए और सब्सक्राइब करिए। सो गाइज़, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय बाय।